वसंत ऋतु के वैभव ने मानव मन को हमेशा ही आकर्षित किया है। शायद ही कोई ऐसा कवि, लेखक अथवा गीतकार रहा हो जिसने वसंत ऋतु पर अपनी लेखनी न चलाई हो। मैंने भी अपनी किशोरावस्था से अब तक वसंत पर अनेक गीत, अनेक कविताएं लिखी हैं। प्रस्तुत कविता मेरी ताज़ी कविता है। किसी एक दिन अनासक्त सा बैठा था जब दृष्टि अचानक गई दूर तक, सरसों के पीले फूलों की अजब छटा थी दृश्य मनोहर। किसी एक दिन अनासक्त सा बैठा था जब दृष्टि अचानक गई दूर तक, सरसों के पीले फूलों की अजब छटा थी दृश्य मनोहर। कहा प्रकृति ने हंसकर जैसे देख रहे क्या, ओढ़ लिया है मैंने सरसों के फूलों की पीली चादर। हवा सरसराती सी आई, सरसों के पीले कोमल फूलों को जैसे सहलाती दुलारती थपकी देती आई। प्रकृति सुंदरी की पीली चादर को जैसे कहीं खींचती, कहीं हिलाती, झकझोरती कहीं पर आई। धीरे से आकर मेरे कानों में बोली, धीरे से आकर मेरे कानों में बोली, देख रहे क्या, सोच रहे क्या। शिशु वसंत की कल कोमल मुस्कान नवल है, मैं मुस्काया। हवा सरसराती सी आई, सरसों के पीले कोमल फूलों को जैसे सहलाती दुलारती थपकी देती आई। प्रकृति सुंदरी की पीली चादर को जैसे कहीं खींचती, कहीं हिलाती, झकझोरती कहीं पर आई। धीरे से आकर मेरे कानों में बोली, देख रहे क्या, सोच रहे क्या। शिशु वसंत की कल कोमल मुस्कान नवल है, मैं मुस्काया। कुछ दिन बीते छड़ी उठाए चला बाग की ओर घूमने, कुछ दिन बीते छड़ी उठाए चला बाग की ओर घूमने। सहसा ही अमराई महकी, दृष्टि उठी तो देखा सब दिश सुमन खिले थे, दृष्टि उठी तो देखा सब दिश सुमन खिले थे। प्रकृति नवीन हुई हो जैसे, तृण से तर तक सब सुमनों से सजे धजे थे। आमों की सुरभित मंजरियाँ खिली खिली थीं, शीतल मंद सुगंधित पवन प्रात बेला की मुग्ध हुआ मन। तभी कहीं से अमराई में कोकिल कूकी, देख रहे क्या, सोच रहे क्या, अभी बसंत किशोर हुआ है, मैं मुस्काया। कुछ दिन बीते छड़ी उठाए चला बाग की ओर घूमने। सहसा ही अमराई महकी, दृष्टि उठी तो देखा सब दिश सुमन खिले थे। प्रकृति नवीन हुई हो जैसे, तृण से तर तक सब सुमनों से सजे धजे थे। आमों की सुरभित मंजरियाँ खिली खिली थी, शीतल मंद सुगंधित पवन प्रात बेला की मुग्ध हुआ मन। तभी कहीं से अमराई में कोकिल कूकी, देख रहे क्या, सोच रहे क्या, अभी बसंत किशोर हुआ है, मैं मुस्काया। फिर कुछ दिन बीते बगिया की ओर चला मैं छड़ी उठाए, फिर कुछ दिन बीते बगिया की ओर चला मैं छड़ी उठाए। महुआरी से मदिर गंध महुआ की आई, फिर कुछ दिन बीते बगिया की ओर चला मैं छड़ी उठाए। महुआरी से मदिर गंध महुआ की आई। पत्रहीन महुआ में पीले फूल टके थे गुच्छ गुच्छ में, पत्रहीन महुआ में पीले फूल टके थे गुच्छ गुच्छ में। अजब प्रकृति है, कितने रंग रूप हैं इसके, कितनी गंध स्वाद हैं कितने। फिर कुछ दिन बीते बगिया की ओर चला मैं छड़ी उठाए। महुआरी से मदिर गंध महुआ की आई। पत्रहीन महुआ में पीले फूल टके थे गुच्छ गुच्छ में। अजब प्रकृति है, कितने रंग रूप हैं इसके, कितनी गंध स्वाद हैं कितने। आगे बढ़ता अमराई तक चला गया मैं, आगे बढ़ता अमराई तक चला गया मैं। बड़े टिकोरे लटक रहे थे बौर बौर में, घौर घौर वन मोहक सब कुछ। तभी किसी शुक ने सहसा ही बड़ा टिकोरा मेरे सम्मुख जानबूझकर गिरा दिया जो। फिर टें कर अपनी ही भाषा में बोला, देख रहे क्या, सोच रहे क्या, नहीं जानते अब बसंत की तरुणाई है। आगे बढ़ता अमराई तक चला गया मैं, बड़े टिकोरे लटक रहे थे बौर बौर में, घौर घौर वन मोहक सब कुछ। तभी किसी शुक ने सहसा ही बड़ा टिकोरा मेरे सम्मुख जानबूझकर गिरा दिया जो। फिर टें कर अपनी ही भाषा में बोला, देख रहे क्या, सोच रहे क्या, नहीं जानते अब बसंत की तरुणाई है। मैं भी हंसकर बोला शुक जी, मैं भी हंसकर बोला शुक जी, मुझे बताने आए हो क्या, मैं भी हंसकर बोला शुक जी, मुझे बताने आए हो क्या। यही सृष्टि का अटल नियम है जिस पर चलकर मैं भी आज यहाँ पहुँचा हूँ। 77 बसंत पहले ही देख चुका हूँ। मैं भी हंसकर बोला शुक जी, मुझे बताने आए हो क्या। यही सृष्टि का अटल नियम है जिस पर चलकर मैं भी आज यहाँ पहुँचा हूँ। 77 बसंत पहले ही देख चुका हूँ। धन्यवाद। कृपया मेरी इस कविता को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें, कमेंट भी दें।